तवज्जो मैं ये वाजे कर दू ये कोई मस्तों मलंगों का नहीं हमने मौला की शान में कलाम सुना सबने अपनी मोहब्बत का इजहार किया अच्छी बात होना चाहिए इश्त सिलसिला है कलंदरी रंग भी है मगर यह दरगाह वो दरगाह है जो इल्मी दरगाह का दर्जा रखती, बल्कि सहीरपा को हिंद के अंदर चंद इल्मी खांका ही हैं, जो एक हाथ की उंगलियों पर गिनी जा सकती। है इस खांका का इल्मी नेटवर्क गुजिस्ता 34 साल से पूरी दुनिया जानती है। अहले इल्म, मुहब्बत सिन, मुफस्सरीन, उलामा, मशायक, इदारे पाकिस्तान का कोई ऐसा अहल इलम होगा इन्हें जिसे ना पता हो दरबार मलंगिया की पहचान मलगिया पाकिस्तान।, पाकिस्तान ये क्या है ये पाकिस्तान से एक रजिस्टर्ड इदारा है मैगजीन है सौ मील के डिस्ट्रिक्ट ओकाड़ा के अंदर इस सौ मील के ज़िला में, में ये एक इस्लामी रिसाला शाया होता है और कब से हो रहा है चौंतीस साल से चौंतीस सालों से उसमें क्या बताया जा रहा है कुरान हदीस तारीख़ इस्लाम नबी तश्वफ रुमानियत इखलाकियात इंसानियत वो सब कुछ जो एक लाख चौबीस हजार पैगम्बर दुनिया में मिशन लेकर आए जो खुदाई मिशन है जो मोहम्मदी मिशन है हजरत जरत शाह की शान हमने सुनी जोश मस्ती का जहार किया मगर जोश में होश को भी कायम रखना जरूरी है हजरत से मोहब्बत है ना वो जो जो नाच रहे थे पैसे लुटा रहे थे हजरत अरी से मोहब्बत है ना और हजरत अली को किससे मोहब्बत थी अपने पाक से मोहम्मद मुस्तफ़ा से हजरत अली की गोद में उनका सर था मुर्शद किसका सर था अपने पीरों मुर्शद हो गया सूरज गुरु होने की तरफ जा रहा है हजरत अली की आंखों से आंसू जारी हो गए और वो चेहरा मुस्तफा पे जाके गिरे हजूर बेदार हो गए फरमाया क्या बात है कहा असर की नमाज कज़ा हो रही है तो मैंने कहा कि मैं ये नमाज अदा कर रहा हूं तो वो भी तो आपकी अदा है उन्हें महबूब की अदाओं से माफ़ मोहब्बत तो हजूर ने उंगली से क्या किया बचपन से सुनते आ रहे हैं ना बताओ इशारा किया किया सूरज वापस पलट आया डूबा हुआ सूरज भी पलटा डूबा हुआ सूरज वापस आ गया और हजरत अली ने क्या किया

घास उगे उस घास को बकरी खाए तो मैं उस बकरी का दूध भी पीने को तैयार नहीं परहेजगारी ये मुंतकीन का सिलसिला है हमारा सिलसिला है कहां से चलता है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि के बाद अगली कड़ी कौन सी है हजरते मौला अली मुस्तफा शेर ए खुदा इमाम उललिया मुंबई तो वहां से चलता चलता ये सिलसिला हजरत मलंगी बाबा सरकार वलियों के ताजदार जिनका है ये दरबार तो हजरत मलंगी बाबा सरकार जो है आपका इसमें गिनामी क्या है मुहम्मदीन ख्वाजा सैयदना दीन शाह चिश्ती में फखरी जियाई कादरी नक्शबंदी सोरवर्ती जुनैदी अवैसी सखी साबर बेनियाज हयात कलंदर अलमारूफ हजूर मलंगी बाबा ओलिया ताज़दारे उकाड़ा शरीफ शहनशाहों के शहनशाह बड़े बड़े मुहत्सिन कुरान मौलाना गुलाम अली उखाड़ी जैसे इनकी खिदमत में हाजिरियाँ देते हूँ आप जयद आलम दीन के दरबार में बैठे हैं इस वक्त ये किसी मस्त मलंग का दरबार नहीं इनके सवाल हजात का नाम क्या है भयू ज़ात मोहम्मदिया तो वो कम्प्लीट इंसाइक्लोपीडिया कहने का मतलब ये है कि यहाँ हम सदारत पे बैठे हैं सदारत की तरफ से पैगाम देना आवाम को ये हमारी ड्यूटी है ये हमारे फरज मंसबी में क्योंकि आपने जोश दिखाया हम खामोशी से देखते रहे अब हम होश की थोड़ी सी बात कर रहे हैं आपको खामोशी से सुनना चाहिए आपके आपका जोश हमने देखा अब जो हम होश की बात कर रहे हैं वो आप भी खामोशी से देखें सुने समझे विक्र करें हम यहाँ ढोल टमक्के और लंगर खाने नहीं आए अगर ये भी लवाजमात में शामिल है मगर यह सिर्फ दरगाह नहीं है ये एक इस्लामिक यूनिवर्सिटी भी है एक दरसगाह भी है यहाँ बारह साल से जो है वो दीन मोहम्मदी का दर्श दिया जा रहा है दरसे रूहानियत के नाम से ये लिखा हुआ सारा कुछ लेडीज का दर्श यहाँ होता है मर्दों का दर्श बारह सालों से हो रहा है नशरो एशाद का, का काम चौतीस सालों से हो रहा है और अब छ महीने से नमाजियों के लिए दर्श शुरू हुआ है हर जुमे को बाद नमाज मगरब मस्जिद में नमाजी को दर्श दिया जाता है तो दर्श देना क्या है ये नबियों और वलियों की सुन्नत है ये जितने हमने नाम लिए हैं हजरत ख्वाजा मोहन चिश्ती अजमेरी ख्वाजा बख्तियार काकी बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर हजरत अलाउद्दीन अली अहमद साबकली ख्वाजा निज़ामुद्दीन महबूब इलाही जलालुद्दीन इमाम गजाली इबन अरबी दाता गंजबरी हजमे बहाउद्दीन जिकरिया मुल्तानी मुजद अल फैसानी जुनेदादी बस्तामी ये क्या करते थे ये जितने लोग हैं जितनी हस्तियाँ हैं इनकी जिंदगियाँ दस तदरीस में गुजरी अल्लाह की मखलूक को क्या करते थे का रास्ता बताते थे अल्लाह के रास्ते पर चलाते थे और बंदे को अल्लाह से मिलाते थे ये इनका मिशन है इनका ड्यूटी है, ये महकमा तसव जो है ये क्या है? ये सफाई का डिपार्टमेंट है तो हमारे हजरत अली जो है वो क्या थे उनके मुर्शि की नमाज आंखों की ठंडक है हजरत अली के मुर्शद की नमाज क्या है नमाज, नमाज, नमाज मेरी आँखों की है, सल्लाव सल्लाव है। तो अली के जोने जो नारे लगाने वाले हैं उन्हें अपनी का चाहिए चेक एंड बैलेंस करना चाहिए सिर्फ अली अली क्या के हजरत अली के नाम को बदनाम करना ये बहुत बड़ा नक्स है अपने इश्क को दुरुस्त करना है तो हजरत अली की जिंदगी का मुताया करें हैदरी मोहम्मद चार यार हाजी खा गुदी तो बाबा जी सरकार फरमाया ना मदीना तो इल्मे वाली है बाबा भादी से रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं इल्म का शहर हूँ कौन कह रहे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये नहीं फरमाया मैं नबूवत का शहर हूँ मैं इलम का शहर हूँ वह अली, अली उसका दरवाजा है जिसने भी मुझ तक पहुंचना है कहाँ से गुजर के आएगा दरवाजे से तो ये जो औलिया क्राम है ये नबी पाक तक पहुंचने के दरवाजे हैं क्योंकि इन सब दरवाजों का ताल्लुक बाबे मदीना तो हजरत मोला अली तरीकत वहीं से चलते हैं ना तो अपनी जिंदगी को बाहमन बनाना है यही इस उर्स का पैगाम है पांच वक्त की नमाज रसूल पाक की आंखों की ठंडक थी तो ये आप भी अगर नबी पाक से मोहब्बत है तो अमल शुरू करते सुबह से। मगरे, ईशा ये हमारे और ये क़राम जो थे ना ये आठ वक्त के नमाजी थे कितने फजर जोहर असर मगरब के साथ मिलाते थे तहज को सुनत रसूल है इशरात पढ़ते थे चाश्त पढ़ते थे और ना तो वज़ाइफ करते थे कुरान पाक की तिलावत करते थे मुरिदैन की असलाह करते थे ये कवाली का जो शोभा है ये तो बहुत ानवी है रखता है उनकी ज़िंदगियों के अंदर कभी कभार सुन लेते थे मगर उनकी जिंदगी पर जो मुहित बात थी वो क्या थी मखलूक खुदा की असलाह मोहब्बत तो अपनी जिंदगी में हमें ये भी देखना है कि हजरत अली ने काफर को नीचे गिराया हुआ है काफर को नीचे गिराया हुआ है तलवार हाथ में है तो काफर ने हजरत अली के मुंह पे थूक दिया थूक फेंक दिया हजरत अली ने उसे छोड़ दिया उसने कहा कि आपने मुझे छोड़ा कि मैंने तो इसलिए थूका था गुस्से में आएंगे फटाफट मेरी गर्दन उतारने के बाद खत्म आपने फरमाया नहीं पहले मेरी तुम्हारे साथ लड़ाई थी अल्लाह रसूल के लिए अब तुमने जो थूक फेंका तो मुझे गुस्सा आया मेरी अनाक का मसला आया अब अगर मैं तुम्हें कत्ल करता तो ये जुर्म मेरे सर पे होता इतने बड़े दानार लोग थे तो फरमाया मन कुन तो बोला अभी कह रहे थे ना फ하자 अलिय नराज सबाक सहाबा का जमाना सामने है कितने सहाबा खड़े थे उसमें हजारों साहबी याद भी हैं लेडीज भी हैं आखिरी हज करके आ रहे हैं गदीर खूम के मुकाम पर स्टेज बनवाया गया मौला अली को ऊपर बुलवाया आपका बाजू पकड़ा और फरमाया कि सुन लो मन कुन तो मौला फहजा अली मौला जिस जिस का मैं मौला मैं मोहम्मद मुस्तफ़ा मौला उस उसका अली मुर्तजा मौला तो बस पैगाम यही है सच्चाई की तरफ आए इसके हलाल खाएं घर वालों के साथ सलूक से रहे ने फरमाया जो अपने घर वालों के साथ अच्छा है वो इस्लाम घर से शुरू करो तुम में सबसे अच्छा हुआ है जो अपने घर वालों के साथ अच्छा है और मैं तुम में सबसे ज्यादा अपने घर वालों के साथ अच्छा हूँ इर्शाद रसूल अपने घरों के अंदर मोहब्बतें बढ़ाए गुस्सा इस्लाम में हराम है हजरत अली ने गुस्से को थूक दिया उसको छोड़ दिया समझ आ रही नबी पाक के ऊपर कूड़ा फेंकती थी कौन माई। तो फिर हमारे ऊपर कोई के तो दिखाए एक बाल्टी फिर हमारी मुसलमानी और हमारा ईमान झलक के बाहर आता है कि नहीं ये अंदर का जो चोर बैठा हुआ है इसको मारना इसको काबू करना मन फरफा रब जिसने अपने आप को पहचाना उसने अपने रब को पहचाना बड़े मूजी को मारा नफसे अब मारा को गर मारा नफसे अब मारा सबसे बड़ा दुश्मन हमारा ये हर वक्त अपनी चलाता है अगर ये नफसे मारा थे हमने काबू पा लिया होता तो हम वली अल्लाह ना बन चुके होते वजह क्या हुई ख्वाहिशात के गुलाम बन गए अल्लाह को मुतकास हो कसरत ख्वाहिशात ने हलाक कर डाला मालो दौलत हिस्टो अफस ने तुम्हें तबाह कर दिया हत्ता हताबिल यहाँ तक कि तुम कब्रों में चले गए तो बस ये पैगाम है मोहब्बतें बढ़ाएं नफ़रतें मिटाएं एक दूसरे के साथ इखलाकियात से पेश आए रसूल्ला ने अपनी जुबान निकाल के फरमाया नंबर पे बैठे हुए कि तुम मुझे इसकी जमानत दो मैं तुम्हें जन्नत की जमानत देता हूँ ये जुबान जो है ये उम्मुल फसाद है एक चुप सौ सुख अल्लाह ताला ने सबको अमल की तोहफीक